नमस्ते, मैं पर्णिका फिर से एक फोनिक्स का वीडियो लेके आई हूँ। ये जो टॉपिक है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है रीडिंग के लिए और करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के लिए। टॉपिक बहुत इजी है, बस इसको पढ़ाने का तरीका ऐसा होना चाहिए कि आपका बच्चा ये अच्छे से समझ जाए और अपने डे टू डे रीडिंग में इसको इनकॉर्पोरेट कर ले। सो टुडे वी आर गोइंग टू कवर सॉफ्ट सी रूल, यानी जो लेटर सी है वो दो साउंड्स बनाता है। एक तो जो उसका ओरिजिनल साउंड है ख, और दूसरा जो बनाता है वो लेटर एस वाला साउंड बनाता है स। आपको YouTube पे बहुत से वीडियोस मिल जाएंगे ये बताते हुए कि ये रूल क्या है, बट ये रूल कौन से एज में इंट्रोड्यूस करना है, इस रूल को पढ़ाने से पहले बच्चे को क्या आना चाहिए जिससे उसको ये रूल पढ़ने में प्रॉब्लम ना हो, या फिर इसकी वर्कशीट्स कैसे प्लान करनी है, एक्टिविटीज़ क्या करनी है, ये बताने के लिए शायद ही आपको कोई वीडियो मिलेगा। बट यस, इस वीडियो में ये सब मिलेगा। स्टेप 1, आपके बच्चे को ये रूल पढ़ने से पहले क्या अच्छे से आना चाहिए। उसको लेटर सी का साउंड आना चाहिए। सबसे पहली चीज़ कि लेटर सी ख साउंड बनाता है। ओके, सेकेंड चीज़ उसको आनी चाहिए कि ई, आई और वाई के साउंड। थर्ड चीज़ जो उसको आनी चाहिए कि वाई के कितने साउंड्स होते हैं। वाई का खुद का साउंड होता है य। दूसरा साउंड जो वो बना सकता है वो है लॉन्ग वाल ई का साउंड, जो कि हमने लास्ट वीडियो में डिटेल में डिस्कस किया है। एंड थर्ड साउंड जो वाई बना सकता है वो है आई साउंड, ये भी एक लॉन्ग वाल साउंड होता है। तो वाई इन तीनों में से कोई भी साउंड निकाल सकता है, ये बच्चे को अच्छे से आना चाहिए। स्टेप 2, रूल क्या है। रूल ये है कि वेन एवर लेटर सी इज फॉलोड बाय आई, ई और वाई, जब भी लेटर सी के बाद आपको आई, ई या वाई इन तीनों में से कोई लेटर दिखता है तो फिर लेटर सी का साउंड ख नहीं होता है, इट चेंजेस टू साउंड। फॉर एग्जाम्पल वर्ड सिटी, तो हम इसको ख इट ई किटी नहीं बोलते हैं, सिटी बोलते हैं, राइट। सैलरी, तो इसको कैलोरी नहीं सैलरी बोलते हैं। या फिर सिग्नेट, किग्नेट नहीं सिग्नेट बोलते हैं। इसको इंट्रोड्यूस कैसे करना है, आप स्टोरी के थ्रू इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, डायरेक्टली इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, या फिर मैं जैसे ऑनलाइन क्लासेस में कुछ क्वेश्चंस पूछ के इंटरैक्ट करके इंट्रोड्यूस करती हूँ, वैसे भी कर सकते हैं। फटाफट से मैं आपको डेमो देती हूँ हाउ आई इंट्रोड्यूस दिस रूल इन माई ऑनलाइन फोनिक्स क्लासेस। So I asked the kids in my classes that have you ever been inspired by anyone? वो कोई रियल लाइफ आपके आसपास का जान पहचान का पर्सन हो सकता है, या फिर आपने कभी कोई मूवी देखी हो, उसका कोई कैरेक्टर और देख के लगा हो मुझे वैसा बनना है, या मुझे वैसी क्वालिटीज़ चाहिए अपने अंदर। और कोई सेलिब्रिटी हो सकता है, स्पोर्ट्स पर्सन हो सकता है, कभी आपको ऐसा देख के फील हुआ है कि मुझे वैसा बनना है। तो बच्चे जो होते हैं वो बहुत अच्छे अच्छे आंसर्स के साथ सामने आते हैं। ओके, तो टू डू अ लिटिल मोर इंटरैक्शन जिससे बच्चे मूड में आए पढ़ने के, आई आस्क देम ओके आप किससे इंस्पायर हुए हो, तो वो बताते हैं मुझे। देन आई से सेम थिंग हैज हैपेंड विद लेटर सी ऑल्सो। सो सम टाइम बैक लेटर सी ने एक बार लेटर एस को देखा, उसके वर्ड्स देखे, एंड लेटर सी लेटर एस से बहुत इंस्पायर हो गया। उसको लगा मुझे भी ऐसा बनना है। ऐसा बनने का मतलब मुझे भी उसकी साउंड चाहिए। सो लेटर सी वेंट टू लेटर एस और बोला कि क्या मैं तुम्हारी साउंड बना सकता हूँ, यानी कि साउंड बना सकता हूँ। लेटर एस ने बोला नहीं, ये मेरा साउंड है एंड तुम्हारा साउंड भी बहुत अच्छा है, इट्स क। वाई डू यू वॉन्ट टू बी लाइक मी, आप भी बहुत अच्छे हो। सो लेटर सी सेड नो, आई एम रियली इंस्पायर्ड बाय यू, प्लीज़ इट्स अ रिक्वेस्ट। तो लेटर एस ने बहुत सोचा, फिर बोला ओके, एक कंडीशन है, सिर्फ तभी तुम मेरा साउंड बोरो कर सकते हो या मेरी तरह साउंड बना सकते हो। व्हाट्स द कंडीशन, जब भी तुम्हारे बाद लेटर ई, आई एंड वाई आएंगे तो तुम मेरा साउंड निकाल सकते हो। और इसी तरीके से मैं ये रूल इंट्रोड्यूस करती हूँ। एक्टिविटीज़ बहुत ही सिंपल है, आप वर्ड बिंगो खेल सकते हैं। तो आप हर बच्चे को एक चिट दीजिए, चिट पे 6 या 7 अलग अलग वर्ड्स लिख दीजिए, एंड फिर वही एक बैग में वो सारे वर्ड्स की चिट अपने पास रखिए। जैसे हाउजी होता है सिंपल अपना तंबोला, वैसे ही करना है। आप वर्ड निकालिए, बोलिए वर्ड, एंड बच्चों की चिट में अगर वो वर्ड है तो वो क्रॉस आउट करेंगे और ज़ोर से वो वर्ड बोलेंगे। इससे
आपको ये पता चल जाएगा कि वो सही प्रोनाउंस कर रहे हैं। एक्टिविटी 2, आप फ्लैश कार्ड्स लेके बैठ सकते हैं और एक एक फ्लैश कार्ड बच्चा उठाता जाएगा, उस पर जो वर्ड आता जाएगा उसको रीड करना है और 2 पाइल्स बनानी है। एक पाइल में वो वर्ड्स जाएंगे जिनमें सॉफ्ट सी रूल लग रहा है, एक पाइल में वो वर्ड्स जाएंगे जिनमें सॉफ्ट सी रूल नहीं लग रहा है। एंड द लास्ट स्टेप, वर्कशीट से प्रैक्टिस कराना। तो देखते हैं कुछ वर्कशीट आइडियाज। वर्कशीट नंबर 1, सर्कल द वर्ड्स दैट फॉलो द सॉफ्ट सी रूल। वही वर्ड सर्कल करने हैं जिनमें सॉफ्ट सी रूल लग रहा है। नीचे फिल इन द ब्लैंक्स है एंड ऑप्शंस दिए गए हैं। वर्कशीट नंबर 2, वर्ड सॉर्ट करना है। सॉफ्ट सी वाले सॉफ्ट सी के अंडर, हार्ड सी वाले हार्ड सी के अंडर लिखने हैं। उसके बाद ऊपर से 3 वर्ड सिलेक्ट करके नीचे सेंटेंसेस बनाने हैं। To give further reading practice, there's a story A Day in the City। ये एक लड़की की कहानी है जो शहर में घूमती है। इसको पढ़ना है, सॉफ्ट सी वाले वर्ड्स फाइंड आउट करने हैं और उनको सर्कल करना है। ये जितने भी आपने वर्कशीट्स देखे, अगर आपको ये डाउनलोड करने हैं अपने बच्चे को या अपने स्टूडेंट्स को प्रैक्टिस कराने के लिए, कमेंट सेक्शन में मुझे येस लिखिए, आपको वर्कशीट्स मिल जाएंगे। और अगर आपको इस तरीके के और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, शेयर ज़रूर करिए। YouTube उन्हीं वीडियोस को प्रमोट करता है जिसमें लाइक्स होते हैं या कमेंट सेक्शन में इंटरैक्शन होता है। तभी YouTube के एल्गोरिथम को पता चलता है कि हाँ, ये वीडियो लोगों को पसंद आ रहा है और वो प्रमोट होते हैं। अदरवाइज बहुत थोड़े व्यूज़ आते हैं तो ठीक है, वीडियोस तो मैं वैसे भी बनाती रहूँगी, बट कहीं ना कहीं वो मोटिवेशन लेवल कम हो जाता है। सो प्लीज़ कीप मी मोटिवेटेड बाय शेयरिंग दिस वीडियो, लाइकिंग दिस वीडियो एंड येस, कमेंटिंग अंडर दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्ते।